हाय गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज मैं लस्सी बनाने जा रही हूँ। इसके लिए मैं एक मिक्सर जार में 1 बोल कर्ड, सम आइस क्यूब, 1 चम्मच चीनी और थोड़ी सी रॉक सॉल्ट ले लिया है और इसे मिक्सर में घुमा लिया है, बस कुछ ही सेकंड के लिए। और बस अब क्या, मेरी ठंडी ठंडी लस्सी तैयार है। बाय।